प्रकृति के करीब रहना हमारा इकिगाई बढ़ाता है, यानी लंबा और खुशहाल जीवन जीने के लिए बताता है। जितने हम प्रकृति के करीब रहते हैं उतने ही स्वस्थ रहते हैं और सृजनात्मक रहते हैं। हमारी कार्य करने की शक्ति बढ़ती है, साथ में विविध प्रकार की अलग अलग आइडियाज़ हमारे मस्तिष्क में आते रहते हैं, जो जीवन को उच्च से उच्चतम की ओर बढ़ाते हैं। यही सब हमारे को सिखाता है। जितना हम छोटे से कार्य से करते हुए आगे बढ़ते हैं, वो हमारे लिए बहुत ही आनंददायक और उत्साहवर्धक रहता है। धन्यवाद।